إنه هو العزيز الحكيم. اللهم صل على محمد وآله وجل أيمن يوم أهدنا وأفضل صاحب صاحبنا هو خير وقت ظللنا فيه وجعلنا من أرض من مر عليه الليل والنهار من جملة خلقك أشكرهم لما أوليت من نعمك وأخضمهم بما شرعت من شرائعك وأوقفهم عما هزرت من نهيك على سائر خلقك في يومي هذا وساعتي هذه ومستقري هذا إني أشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت قائم بالقسط عدل في الحكم رؤوف بالعباد بر محمد و اہل بیت محمد بلند تر صلوات صحت و سلامت کے لاش خان امام محبان اہل بیت تمام عزاداران مظلوم کربلا تمام علماء امامیہ تمام براج کرم مقام معظم احبری اجمان باواز بلند صلوات پرانیسی بنا بودی دشمنان اسلام و دشمنان اہل بیت و تعجیل در ظہور حضرت امام زمان اجمعاً باواز بلند صلوات السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. خدا انشاءاللہ ہماری ان قلیل عبادات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. ہمیں حضرت معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کے سچے پیروکاروں میں ان کی شفاعت پانے والوں قرار دیں انشاءاللہ. بر دیگر باواز بلند صلوات خداوند بزرگ و برتر رب العالمین رب کائنات جس کا لطف و کرم شامل حال ہے اسی طرح ہمارے دلوں کو مکتب اہل بیت کے لیے یعنی حقیقی اسلام کے لیے آمادہ اور مہیا رکھے اور ہمیں اپنے اعضاء و جوارح کو اسلامی تعلیمات کا پابند بنانے کی توفیق عطا فرمائے. عزیزان محترم سعادت کا راستہ وہی راستہ ہے جس راستے کو بچانے کے لیے خاندان رسالت نے زحمتیں اٹھائیں اور قربانیاں دیں. انسانی زندگی جو اس دنیا میں ہے یہ زندگی ہدف نہیں ہے بلکہ یہ زندگی آمادگی ہے تیاری ہے اس حقیقی زندگی کے لیے کہ جو دو صورتوں میں ممکن ہے اور یہ دونوں صورتیں انسان کے اختیار میں ہیں. یا تو انسان چاہے تو اپنی ابدی حیات کو ہمیشہ کی زندگی کو سعادت مندانہ بنا لے اور اگر چاہے تو اپنے لیے اس ابدی حیات کو شقاوت اور جہنم کے پس درجوں میں خدا کی ناراضگی اور اس کے غضب کے ساتھ اپنے لیے انتخاب کر لے. یہ انسان کے ہاتھ میں ہے. اللہ نے نفس انسانی کو جب پیدا کیا تو اسے بنیادی طور پر نورانی پیدا کیا. انسان جب پیدا ہوتا ہے تو اس کا نفس نورانی ہوتا ہے. یہ مادے سے بنتا ہے مادی نہیں ہوتا مگر بنتا ضرور مادے سے ہے اور یہ مادے میں نہیں رہتا بلکہ یہ مادے سے اٹھتا ہے اور نور کی جانب اپنا آغاز کرتا ہے. اب اگر پلٹ کے دیکھ لیتا ہے مادے کی جانب تو یہ نفس مادہ پرست ہو جاتا ہے مادیات کا شکار ہو جاتا ہے اور اگر یہ اپنی نگاہ بلند رکھتا ہے روحانی تقاضوں کو پیش نظر رکھتا ہے تو یہ نفس پھر اٹھتا ہی چلا جاتا ہے بلند ہوتا ہی چلا جاتا ہے
इसकी मानवियत में, रूहानियत में इजाफा होता चला जाता है, यहाँ तक कि एक वक्त ऐसा आता है कि ये शिद्दत के साथ इसके अंदर एक तड़प, एक तलब पैदा हो जाती है कि इस मादे से जान छूटे और मैं अपने रब की लिका, अपने परवरदिगार से मुलाकात का वो बेहतरीन वक्त पाऊँ कि जो इंसान की पेश नज़र है। ये एक सफ़र है, सफ़र सऊदी। अगर इंसान बुलंद होने की तमन्ना रखता हो, जैसा कि उसे रखना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ने इंसान की फितरत में ये तड़प रखी है, फितरी तौर पे इंसान को जब मादे से उठाया है तो उसे बुलंद ही करना चाहता है, उसकी फितरत में आमादगी रखी है। वो तमाम तर तौफीकात परवरदिगार आलम ने इस इंसान को दी हैं कि जो उसे बुलंदियों तक, सआदत तक उसकी पहुंचा सकती हैं। ऐसा नहीं है कि इंसान को सआदत मंद भी बनाना चाहता हूँ और हुसूल सआदत की तौफीकात भी ना दी हूँ, नहीं, खुदा आदिल है। ये जुल्म होगा कि एक इंसान को सआदत मंद होने का टास्क, हदफ़ दिया जाए और उसे वो काबिलियत ना दी जाए कि जो सआदत मंद बनने के लिए ज़रूरी है। उसके अंदर भी अल्लाह ने सआदत हासिल करने की तमाम तर सलाहियतें रखी और उसके बाहर भी इस कानून फितरत के अंदर भी परवरदिगार आलम ने उसके लिए सआदत मंद होने के लिए पूरी आमादगी रखी है। फितरत कहीं इंसान को नहीं रोकती, ये कायनात कहीं इंसान को नहीं रोकती, ना हवाएं रोकती हैं, ना पानी रोकते हैं, ना सूरज रोकता है, ना चाँद रोकता है, ना ये लहलहाते खेत रोकते हैं, चरिन परिन, कोई इंसान को नहीं रोकता सआदतमंद बनने से। अगर इंसान को सआदतमंद बनने से कोई रोकता है तो वो खुद है कि जो अपने आप को सआदत के रास्ते से रोक लेता है या मुंह मोड़ लेता है। कोई और इंसान को सआदत के रास्ते से नहीं रोक सकता, ये इंसान का अपना फ़ैसला होता है, जो बदबख्तियों के रास्ते को मंतखब कर लेता है, पस्तियों के रास्ते को मंतखब कर लेता है। वल्ला अल्लाह ने उसके अंदर भी और उसके बाहर भी पूरी आमादगी रखी है कि इंसान अगर सआदत का सफ़र करना चाहे तो जितना ये सफ़र कर सकता है परवरदिगार उसकी तौफीकात में इजाफा फरमाता है, अलबत्ता इंसान चाहे। और अगर इंसान ना चाहे तो खुदा किसी को ज़बरदस्ती एक कदम भी सआदत का सफ़र तय नहीं कराता, अगर ना चाहे, और अगर चाहे तो खुदा उसकी तौफीकात में इजाफा करता है और उसे और अता करता है। वनफ्सिम बमा सब्बाहा फअलहमहा फुजूरहा वतक्वाहा। सूरह शम्स में आप पढ़ते हैं परवरदिगार आलम ने बड़ा वाज़े फरमा दिया कसम नफ्स की, तो वो नफ्स के जिसे ख़ास अंदाजे से परवरदिगार आलम ने बनाया कि उसको उसका तकवा भी बता दिया गया, इल्हाम कर दिया गया, और उसका फजूर, उसका घाटा खसारा भी बता दिया गया, जो उसके लिए नुकसानदेह है वो भी इस नफ्स को बता दिया गया, नफ्स इंसानी को, और जो इसके लिए मुफीद व फ़ायदेमंद और ज़रूरी है वो भी इसे बता दिया गया, और शरीयत मोहम्मदी में उसे वाजिब करार दिया गया, जो नुकसानदेह उसे हराम करार दिया गया। ये हराम क्या है? ये हराम तुम्हारे सफ़र को रोकेगा, ये तुम्हारे सआदत के सफ़र में रुकावट बनेगा। जो भी हराम है, फेल हराम, लुक्मा हराम और दीगर हराम, निगाह हराम, गुफ्तार हराम, ये जो कुछ भी हराम है, ये हराम सारा का सारा वो है जो तुम्हारे सआदत के रास्ते में रुकावट बनेगा। और जितना तुम पर वाजिब करार दिया, ये तमाम वाजिबात वो हैं जो तुम्हारे सआदतमंद बनने में ज़रूरी और लाजमी हैं, इनके बगैर तुम सआदतमंद नहीं बन सकते। नमाज के बगैर सआदतमंद नहीं बन सकते, रोज़ों के बगैर सआदतमंद नहीं बन सकते, माँ बाप की इताअत किए बगैर तुम सआदतमंद नहीं बन सकते, हुकूक़ अदा किए बगैर जो तुम पर वाजिब है तुम सआदतमंद नहीं बन सकते। सआदत का रास्ता यही है जो शरीयत ने बताया, शरीयत इस्लाम ने जो हमें बताया है, ये सआदत का रास्ता है। अब इससे अगर कोई मुंह मोड़ ले, इसे नज़रअंदाज कर दे, तो गोया उसने अपनी सआदत और हमेशा की कामयाबी से मुंह मोड़ लिया। और नतीजतन पे क्या है कि जब अगर हमेशा की कामयाबी के रास्ते से मुंह मोड़ेगा तो बदबख्तियाँ उसका मुकद्दर बन जाएंगी, पस्तियों में चला जाएगा, रज़ाइल का शिकार हो जाएगा, खुदा न खासा मासियत और गुनाहों का शिकार हो जाएगा, जो को इसे और पस्ती में ले जाएंगे, इतनी पस्ती में कि शैतान जो है वो खुश और शाद हो जाएगा। या तो रब को और उस रहमान को राज़ी करना है, उसे शाद करना है, उसे खुश करना है, या फिर ये शैतान खुश हो जाएगा। दो ही रास्ते हैं, तीसरा कोई रास्ता इंसान के पास नहीं है। या तो इंसान अपने रब को राज़ी कर रहा है
या अपने दुश्मन यानी अदुव मुबीन वो शैतान जो उसके पीछे पड़ा हुआ है उसे राज़ी कर रहा है। तो सारी ज़हमतें अंबिया की किस लिए कि हमारे लिए वो रास्ता हम तक पहुंचा दें और बचा दें और बता दें कि जो हमारे लिए सआदत का रास्ता है। सारी कुर्बानियाँ इसलिए कि कहीं हम शकावत के रास्ते पर ना चले जाएं। अवामिर और नवाही जितने भी अवामिर हैं सआदत के लिए हैं, जितने भी नवाही हैं वो बदबख्तियों से बचाने के लिए हैं, शकावत से बचाने के लिए हैं। ये नफ्स इंसानी है, जिस्म तो यहीं छोड़ के चला जाना है, ये जिस्म तो सुपुर्द खाक कर दिया जाएगा। वो जो इंसान आलम बरज़ख में चला जाएगा वो नफ्स इंसानी, वो हकीकत इंसानी कि जो इस जहान मादा को तर्क करके आलम बरज़ख में जिसे जाना है वो हकीकत या सईद होकर इस दुनिया से जाएगी या शकी होकर जाएगी, तीसरा कोई रास्ता नहीं है। और कामयाब वही है, पुरसकून वही है कि जो सआदत के रास्ते पर चलता हो, और इस रास्ते पर चलते चलते अगर मौत आ जाए तो कोई फिक्र की बात नहीं है, इसलिए कि सआदत के रास्ते पर चला है। और अगर शकावत के रास्ते पर चला, बदबख्ती के रास्ते पर चला तो वो यकीनन, और अगर वहीं रह जाता अपने लश्कर में तो बदबख्त हो जाता, शकी हो जाता, लानतुल्लाह अलैह हो जाता। मगर निकल के आ गया, ज़रा तफक्कुर किया उसने, एक रात, एक रात, हमें तो कितनी रातें मिलती हैं, हुर को एक रात मिल गई थी, उस एक रात को उसने गनीमत शुमार किया, तफक्कुर किया, फिक्र की, समझ गया कि ज़ाहरी दुनियावी नेमतों के दरमियान गर्क तमाम तर नेमतों के साथ इख्तियारात के साथ जहाँ खड़ा हूँ ये जहन्नम है, और जन्नत कहाँ है, अबदी सआदत कहाँ है, हुसैन के कदमों में जहाँ भूख है, प्यास है और कल शहादत है। इंसान अगर फिक्र करे तो फिर फैसला करता है, फैसला करता है तो बहुत कुछ दुनिया का उसे छोड़ना पड़ता है तो छोड़ भी देता है, समझ जाता है कि देखने में ये जन्नत लग रही है, लज्जतें हैं, इख्तियारात हैं, मगर जहन्नम है, वहाँ देखने में परेशानी है, तकलीफ है, मगर जन्नत है, अबदी सआदत है। और इंसान कभी जुज वक्ती खुशियों के पीछे हमेशा की खुशियों का सौदा नहीं करता, अक्लमंद अगर हो, हमेशा की सआदत का सौदा वक्ती दुनियावी खुशबख्ती, दुनिया में लोग खुशबख्त कह रहे हैं, दुनिया में लोग कामयाब कह रहे हैं, दुनिया में लोग कह रहे हैं बहुत अच्छा है, इस दुनियावी कुछ जुज वक्ती चंद साला इस खुशबख्ती का सौदा उस अबदी हयात से हो सकता है? हरगिज़ नहीं। अहले खिरत कभी ऐसे फ़ैसले नहीं किया करते। यही इस्लाम का पैगाम है, यही अंबिया का पैगाम है, यही आइन खुदा अलैहिस्सलाम का पैगाम है। आखिरी मार्का भी इसी सआदत के रास्ते के लिए है। वक्त का इमाम जब ज़ुहूर फरमाएगा अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ, आज क्या करेंगे, आलमी सतह पे सआदत के रास्ते को लोगों के लिए मुमकिन बना देंगे, बदबख्तियों के रास्ते को मजबूत कर देंगे। आज जो मुस्तज़ब बनाए गए हैं उन्हें उस इस्तेज़ाब से निकालेंगे जो ज़ईफ कर दिए, चलना चाहते हैं मगर चलने नहीं दिया जाता सआदत के रास्ते पे। मईशत को हराम में, हराम पे मबनी किया हुआ है, सकाफत को हराम पे मबनी किया हुआ है, नहीं चाहते लोग मगर गिरफ्तार हैं उसके अंदर, फंसे हुए उसके अंदर, ना चाहते हुए भी उसके अंदर मुब्तला कर दिए गए। इसे कहते हैं इस्तेज़ाब, ज़ईफ बना देना। इमाम असर आकर आलमी सतह पर जहान बशरियत को इस इस्तेज़ाब से निजात देंगे और उन्हें कवी करेंगे जो अल्लाह का वादा है, और आलमी सतह पे दीन मुबीन इस्लाम का हकीकी नूरानी निज़ाम कायम करेंगे, यानी सआदत का रास्ता तमाम जहान बशरियत के लिए आसान बना दिया जाएगा, जो कि मुश्किल बना दिया गया है। पैगंबर ने आके आसान बनाया था मगर उसे मुश्किल बना दिया। करबला का मार्का इसीलिए, करबला मार्का और उसका तज़किरा किसी की ज़िद में नहीं करते हम, ये करबला का तज़किरा कोई हमारी अना का मसला नहीं है, ना हमारी अना का मसला है, ना किसी की ज़िद में करते हैं। ये अजीम रिसालत है, अजीम कार रिसालत है। शहज़ादी ज़ैनब ने
अगर ये तकालीफ बर्दाश्त करके, ये अपनी चादर का छिन्ना बर्दाश्त करके, रसन बस्ता बेकजाबा सवारियों पे बाजारों दरबारों में जाना अगर बर्दाश्त किया तो कोई अना का मसला नहीं था, कोई कबीलाई जंग नहीं थी, कोई दुनियावी मफादात नहीं थे, ये अजीम सआदत का रास्ता था जिसे बंद करना चाहते थे। और मोहम्मद आले मोहम्मद इस सआदत के रास्ते को हमेशा के लिए जहाँ बशरियत के लिए बचाना चाहते थे। इस अजीम हदफ के लिए ये जहमतें उठाई गई हैं। जितना हदफ अजीम है इतनी ही अजीम मुसीबतों को बर्दाश्त किया गया है। लिहाजा हमें इसकी कदर करनी चाहिए। अदादारी मजलूम करबला जो आज इसके राह में रुकावटें पैदा करने की कोशिश की जा रही है, इसे महदूद करने की कोशिश की जा रही है, इसके अंदर तरह तरह के फितने पैदा करने की कोशिश की जा रही है, बुनियादी सबब यही है कि सआदत के रास्ते को बंद करना चाहते हैं। आलमी इस्तकबारी ताकतें आज़ादारी की दुश्मन हैं। कौन सी आज़ादारी? वो आज़ादारी जो बेदारी पैदा करती है, जो सआदत का रास्ता दिखाती है। लिहाजा ये जंग कोई मामूली जंग नहीं है। आज़ादारी मजलूम करबला बका का मसला है, इस्लाम की बका का मसला है, हमारी सआदत की बका का मसला। अगर अदादारी को कुछ नुकसान पहुंचा तो समझ लीजिए कि तशय्यो को नुकसान पहुंचेगा, असल इस्लाम को नुकसान पहुंचेगा, सआदत का रास्ता जहाँ बशरियत के लिए मुबहम हो जाएगा। खुदा इंशाल्लाह उस वक्त से हमें महफूज रखे और हमें अपने नफ्स को काबू में रखने की तौफीक अता फरमाए, हमेशा सआदत के रास्ते का इंतखाब करने की, वाजिबात को अदा करने की, हराम से बचने की, अपनी जिम्मेदारियों को ज़माने गैबत में एहसन तरीक़े से निभाने की तौफीक अता फरमाए, हर किस्म के हराम और गुनाह से बचते हुए तक़वा और परहेज़गारी को अपना शेबा बनाने की तौफीक अता फरमाए। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. رب العالمين اللهم لك الحمد بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام رب الأرباب وإله كل معلوم وخالق كل مخلوق ووارث كل شيء ليس كمثله شيء وهو بكل شيء محيط أنت الله لا إله إلا أنت الأحد المتوحد الفرد المتفرد وأنت الله لا إله إلا أنت الكريم المتكرم العظيم والصلاة والسلام على محمد النبي الرحمة سيد المرسلين وعلي بن أبي طالب سيد الوصيين وفاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين وحسن المجتبى حجة الله على الخلق أجمعين والحسين الشهيد المظلوم وارث أمير المؤمنين وعلي بن الحسين زين العابدين ومحمد بن علي باقر من الأولين والآخرين وجعفر بن محمد الصادق الصديق والمقتدي بآبائه الصالحين وموسى بن جعفر الكاظم من أولاد النبيين وعلي بن موسى الرضا من إدراد برد المتقين ومحمد بن علي الجواد ولي المؤمنين وعلي بن محمد السراج المنير إمام الخاشعين والحسن بن علي سيد الأوصياء المنتجبين والخلف القائم المهدي المنتظر الحجة بعد آبائه على خلفك المؤدي النبيك ووارث علم الماضيين من الوصيين الذي ببقائه بقيت الدنيا وبيمنه رزق البرى وبوجوده ثبتت الأرض والسماء وبه يملأ الله الأرض قسطا وعدلا كما ملئت ظلما وجعرا وعجل لنا اللهم ظهوره إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا برحمتك يا أرحم الراحمين. खुदा इंशाअल्लाह मुहिब्बान अहले बैत आशिकान इमामत विलायत की जान माल इज़्ज़त व आबरू की हिफाज़त फरमाए, दुश्मनान इस्लाम दुश्मनान बशरियत को ज़लील व ख़ुआर नीस व नाबूद फरमाए। वो बहुत मुख्तसर ये इशारे मुल्की हालात आपके सामने, गैस बिजली के नर्ख फिर आलमी इदारों के कहने पर बढ़ा दिए गए हैं और आगे मज़ीद भी तकाजा यही है कि इन्हें और मज़ीद बढ़ाया जाएगा।
ये अपनी जगह पर और जो अतराफ में ममलिकत के हालात हैं, मशरिकी समत में जो हालात हैं, सियासी आलमी सतह पर, जिन पर सिर्फ बहुत मुख्तसर सा सिर्फ इशारा आपकी खिदमत में करूँगा। इंशाअल्लाह जो बाखबर रहने के आती हैं वो इनकी जानिब मुतवज्जी होंगे। इससे जो सूरत हाल बनती जा रही है वो नहायत ही हसास सूरत हाल बन रही है। दाखिली सूरत हाल क्या है ये एक अलहदा मौजू है, मगर अतराफ में हमारी ममलिकत के जो सूरत हाल बन रही है वो हमारी ममलिकत को मुतासर किए बगैर नहीं रहेगी। एक तरफ तो चाइना भारत के कई एक सेक्टर्स पर जो है वो अपनी एक भारी नफरी वहाँ पर पहुँचा चुका है, और अब ये चौथी जगह है हुमा चल प्रदेश के, जहाँ पर उसने अपनी एक बड़ी फ़ौज जो है वहाँ पहुँचाई है, और रूसी मिज़ाइल जो दिफाई सिस्टम है वो ला के वहाँ पर उसने पहुँचा दिया। उस पर भी इस रियासत पे भी, हिमाचल प्रदेश पर भी उसने अपना जो है वो दावा कर दिया कि ये भी हमारा है। और ये एक ऐसी सूरत हाल है कि चाइना की जो आमादगी है वो नज़र आ रही है कि वो किसी वक्त भी भारत पर जो है वो इन सेक्टर्स पे हमला कर सकता है जहाँ पर उसने दावा किया है। अगर ऐसा होता है तो भारत के लिए यकीनन ये एक नहायत ही जो है वो परेशान कुन सूरत हाल होगी। तजिया निगार ये कहते हैं पाकिस्तान के लिए बेहतरीन वक्त होगा, फुर्सत होगी कि वो कश्मीर को, जो मकबूज़ा कश्मीर है उसे हासिल कर ले इस मौके पर कोशिश करके, अगर ये इन्वॉल्व हो जाता है भारत चाइना के साथ। तो यकीनन अगर भारत के साथ चाइना इधर इन्वॉल्व होता है और पाकिस्तान कश्मीर लेने की कोशिश करेगा तो भारत के सरपरस्त आका जो हैं वो खामोश नहीं बैठे रहेंगे। भारत के साथ सऊदी अरब के बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, अभी मंदिर वगैरह भी वहाँ तामीर हुए हैं, कई सड़कों के नाम भी तब्दील किए गए, इन्होंने कुफ्फार मुशरिकीन के नामों पर बहुत सारी सड़कों के नाम रखे हैं, तारीख़ के बदबख्तरीन अफराद के नामों पे अपनी सड़कों के नाम रखे हैं, जालिम तरीन अफराद को अपना हीरो बनाया है। तो वो यकीनन फारिग नहीं बैठेंगे, वो प्रेशर लेके आएंगे पाकिस्तान की हुकूमत और फ़ौज पर, खुसन इस मसले के अंदर। और इसके अलावा इसराइल इस वक्त खलीज में एक खलीजी रियासत में आ चुका है, और वो उसने पाकिस्तान को जैसे कि इत्तलात हैं ये धमकी दी है कि अगर तुम सी पैक लेकर आते हो तो हम देखते हैं गवादर कैसे चलाते हो। गोया दर पर्दा ये धमकी थी कि जैसे बैरूत की बंदरगाह को तबाह किया है ऐसे ही गवादर की बंदरगाह भी तबाह हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। क्योंकि ये अब प्रॉक्सी वार जिसकी जानिब हम पहले भी इशारा कर रहे, तो ये फ़िरकावारियत, कोई पाकिस्तानी अवाम के अंदर कोई फ़िरकावारियत नहीं है। चंद बिके बे मुल्ला और मिंबर पे आने वाले चंद ज़रख़रीद अफराद जो हैं ये फितना उनका पैदा किया हुआ है इस्तेमार के कहने पर, पाकिस्तानी हालात को जो मुतासर किया है। दरअसल ये प्रॉक्सी वार हो रही है, सी पैक को रोकना है। और इधर अमेरिका इस खत्ते में, अगर यादों में बारहा माजी में आपकी खदमत दर्ज कर चुका हूँ, अफगानिस्तान इराक़ और इस खत्ते में जो अमेरिका ने एंट्री दी थी और यूरोप को यहाँ से निकाला था, उन्हें अफ्रीका की मार्केट दी थी और एशिया की मार्केट में अमेरिका आया था, ऊपर से चाइना आ गया सी पैक लेके। अब इन दोनों में ठनी हुई है, वो सी पैक को रोकना चाहता है और चाइना हर सूरत में अपने सी पैक को कामयाब बनाना चाहता है। पाकिस्तान और पाकिस्तानी इदारों के मफादात इसी सी पैक से वाबस्ता हैं, मुस्तकबिल इसी सी पैक से वाबस्ता है, इसलिए सऊदी अरब की एक बड़ी रकम वापस भी कर दी, मगर उसके बावजूद भी दबाव बाकी है। अब जाहिर सी बात है कि ये एक संगीन सूरत हाल है, मुस्तकबिल रोशन मुस्तकबिल सी पैक से वाबस्ता है, मगर आलमी इस्तकबारी ताकतें इसके ख़िलाफ़ हैं। अगर ये प्रॉक्सी वार होती है या कोई यहाँ दाइश को एंट्री दी जाती है जैसा कि इम्कानात मौजूद हैं, और खामखा में जो एक बड़ी तेज़ी से फ़िरकावारियत को इस हवा दी जा रही है और सोशल मीडिया पर तमाम तर बेहुदा कोशिशें की जा रही हैं, उससे ही पता चलता है कि मुसम्मम इरादा है कि पाकिस्तान में किसी भी तरह सी पैक के रास्ते को रोकना है। अगर ये रोकने की कोशिश करते हैं तो रिवायात की रोशनी में जो हम रिवायात पढ़ते हैं कि एक वक्त आएगा कि शुमाल की जानिब से छोटी आँखों वालों का लश्कर जो है वो इस जनूब की जानिब आएगा, तो ज़ाहिरन चाइना का लश्कर जो है उसके आसार रिवायात की रोशनी में नज़र आते हैं कि छोटी आँखों वालों का लश्कर जनूब की जानिब आएगा शुमाल से। तो ये अगर उसके अरबों डॉलर का जो एक इन्वेस्टमेंट हुआ हुआ है अगर उस पर आँच आती है तो ये लश्कर यकीनन आगे बढ़ेगा। और अभी भी जो करंट सूरत हाल है, कई एक जो है वो पाबंदियां लगाई हैं अमेरिका ने और कई सौ अफराद के
जो है वो वीज़े तकरीबन या इससे ज़्यादा के वीज़े कैंसिल किए हैं अमेरिका ने चाइनीज़ के, और भी दीगर पाबंदियाँ लगाई हैं। तो ये जो चल रही है जंग, ये बिलाखिर इसका मैदान और अखाड़ा ये आपका वतन अज़ीज़ बन सकता है। हालात उसी जानिब जा रहे हैं, खुदा महफूज रखे। मुझे अमेरिका से एक साथी ने मैसेज किया, उसने कहा कि आगा साहब प्रोग्राम बहुत अच्छा हुआ, जो हमारा उलमा और ज़ाकिन का कन्वेंशन हुआ बहुत अच्छा हुआ, सब कुछ है, ख्याल रखिएगा आने मुस्तकबिल करीब में हालात बड़े ख़राब होने वाले हैं। वो वहाँ से बैठकर ये मैसेज दे रहा है। तो खुदा इंशाल्लाह सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे और ज़ालिमों को उनके मज़मूम अज़ाइम में ज़लील और ख़ार फरमाए। अरबईन के हवाले से होशियार रहें, ये जो वीज़े की बात है, पाबंदी लगाई भी ईरान ने, टोटल अपने तमाम ज़ायरीन पे पाबंदी लगा दी, कोई बॉर्डर नहीं, अरबईन पर कोई ईरानी नहीं जा सकेगा, मुकम्मल वहाँ ये पाबंदी है। तो पाकिस्तान से भी कोई इम्कान नहीं है, यानी जैसा कि जाने का एक सिलसिला होता है वो नहीं है। लोग अपने पैसे दे के अगर फंस जाएंगे तो मुश्किल हो जाएगी, लिहाजा लोग अपने पासपोर्ट और पैसे देने में एहतियात से काम। जब तक वाज़े पॉलिसी ना आ जाए, कन्फर्म एक पॉलिसी ना आ जाए, ज़िम्मेदाराना अंदाज में ऐलान ना हो जाए, उस हद तक कहीं पर भी किसी हवाले से कोई कदम ना उठाएं कि बाद में ज़ायरीन को परेशानी ना हो। लिहाजा मैं बाकी और भी हैं, दुआ करें कि अल्हम्दुलिल्लाह लुबनानी फ़ौज ने इसराइल का एक ड्रोन मार गिराया है, यमनियों ने रियाज पर एक मिज़ाइल दागा है, कामयाब हमला किया है। खुदा इंशाल्लाह इन मज़लूमों को कामयाबी अता फ़रमाए, ज़ालिम और सितमगरों को ज़लील व ख़ुआर नीस्त व नाबूद फ़रमाए, हमें तक़वा और परहेज़गारी को अपना शेबा बनाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए इंशाल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना अतैनाकल कौसर फ़सल्ली लिरब्बिका वन्हर, इन्ना शानिअका वल अबतर। Oh.